लगाने से पहले दोस्तों इसमें क्या करना है, इस तरह से इसको ओपन करना है और यहाँ पर मोबिल को यूज करना है इस जगह पे, क्योंकि दोस्तों तुरंत मोबिल नहीं चढ़ पाता है। इसके लिए इस तरह से फिटिंग के दौरान ध्यान देना पड़ता है। देख पा रहे हो, इस तरह से मोबिल को डालना है इसके अंदर, उसके बाद फिट करना है, क्योंकि मोबिल चढ़ने में थोड़ा सा टाइम लगता है। और हमारा ये रहेगा इस तरह से इसको बैठा देंगे। तो देख पा रहे होंगे ये हमारा कंप्लीट है और इस तरह से दोस्तों इसको लगाएंगे। तो यहाँ पर दोनों रोकर को इसमें पूरा टाइट नहीं किए दोस्तों, सिर्फ फंसाया हूँ क्योंकि कंप्रेसर लीक करने लगेगा। तो यहाँ पर स्टार्ट करेंगे गाड़ी को, तो पहले हम इसको रिंग को लगा लूँगी इस तरह से। तो गाड़ी को स्टार्ट करेंगे दोस्तों। यहाँ पर चाबी ऑन है, सुनने में आ रहा होगा, कोई साउंड नहीं है।